सब का सब डैमेज हो गया है, सब कुछ नहीं रहा। इतनी मेवा खरीदा, बोले पड़े कहीं काम कहीं ज्यादा तो घर का वाला जो वुचस क्या चीज लोग के पहाड़ी है ये है वो जैसे आप हमें बोलते हैं जबरदस्त डूट ये दी बाजे تِمن دِتِکھ پونٛسہٕ یِمن نہٕ کِہیٖنۍ اوس گوٚمُت गिलास के दाने के बराबर ये ओले रात पड़े हैं 5 बजे। ये दरख्त जो है इनको खाली करके देने हैं। जान साहब सारा खराब ही है उसमें से पहले शायद देखो रात जो डोट पड़ गया है, इससे कितना नुकसान हुआ है। यहाँ हम गरीब लोग हैं, इसी पर हमारा गुजारा होता है। आप सरकार के तरफ से कुछ न कुछ मिलना चाहिए, नहीं तो हम लोग क्या करेंगे। कल रात को यहाँ इलाके लार में चूंठवार, वलीवार, चांथन, वतलार काफ़ी सालाबारी हुई और इससे हमारे जो यहाँ पे मेवाजात थे, खासकर गिलास और जो सेब में भी नुकसान हुआ है। खासकर गिलासों में मुझे लगता है कोई 80% यहाँ बिल्कुल नुकसान हो गया है। और यहाँ ये जो इलाका है काफ़ी गरीब इलाका है, पसमानदा इलाका है, पहाड़ी इलाका है। यहाँ लोग बहुत ही ज़्यादा गरीब है। इनकी जो रोज़ी रोटी, इनका जो ज़रिए माश है, इसी फ्रूट से इनका घर चलता है। लेकिन आज बिल्कुल ही इनका ये जो फ्रूट का ये जो चेरीज़ है बिल्कुल ख़त्म हो गए। तो मेरी आज हम यहाँ आज इलाके में भी पूरा दौरा किया रेवेन्यू अथॉरिटीज़ के साथ और हॉर्टिकल्चर के लोगों के साथ। और मेरे आपके चैनल से वसादत से गवर्नर साहब और गवर्नर साहब के एडमिनिस्ट्रेशन, डिप्टी कमिश्नर गांदरबल से यही गुजारिश है कि इनको माकूल मुआवजा मिलना चाहिए इसका, क्योंकि इन्होंने काफ़ी पैसा इस पे लगाया है इन मेवे को तैयार करने में। तो आज इनको बेचारों को काफ़ी ज़्यादा इससे परेशानी हुई। इनके बाल बच्चे जो भी है ज़रिया इसी पे चलता है। तो मेरी आज यही गुजारिश होगी, अपील होगी गवर्नर साहब से कि इसमें वो फिलफोर कोई इनका माकूल मुआवजा दिया जाए, ताकि इनका जो थोड़ा बहुत कुछ भरपाई हो जाए उस नुकसान की।